चलिए कुछ चर्चा करते हैं ड्राई कफ, सूखी खांसी। क्या आपको पता है ड्राई कफ होने के कारण और ट्रीटमेंट क्या है? ड्राई कफ होने के कारण जैसे कि सिगरेट की धुआं, अस्थमा, एलर्जी, खराब गला, टॉन्सिल में इन्फेक्शन के कारण होती है। ट्रीटमेंट टैब सॉल्विन को सुबह शाम एक एक, सायरप ग्लिनकट सुबह शाम एक एक चम्मच। अगर साथ बुखार हो तो टैब सॉल्विन को सुबह शाम एक एक ये दवा ले सकते हैं। अगर सभी प्रकार के इलाज के बाद भी आराम न मिले तो कुछ मेडिकल जांच कराना चाहिए, जैसे कि HIV टेस्ट, एक्सरे, HB, WBC, ESR। थैंक यू।